दोस्तों ये लड़की पीएचडी का एग्जाम देने जाती है, तभी सिक्योरिटी गार्ड इनको अंदर जाने नहीं देता। तभी सिक्योरिटी गार्ड कहता है, मैडम जी आप लेट हो चुकी हैं, एग्जाम स्टार्ट हुआ आधा घंटा हो चुका है। फिर लड़की कहती है, भैया मैं आपसे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे एग्जाम में बैठने दीजिए, मैं आपके पैर पड़ता हूँ। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ कलेक्टर साहब आता है और कहता है, क्या ड्रामा लगा रखा है। फिर सिक्योरिटी गार्ड कहता है, सर ये लड़की आधा घंटा लेट आया है और एग्जाम देने के लिए जिद कर रही है। फिर कलेक्टर साहब कहता है, मैडम आप आधा घंटा लेट आई है तो मैं आपको एग्जाम हॉल में नहीं जाने दे सकता। फिर लास्ट में लड़की ने कलेक्टर साहब को ऐसी चीज कहता है जिसे सुनकर आप चौंक जाओगे। लेकिन इससे पहले है दुर्गा माँ, जो भी मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करे, उसके घर में कभी धन की कमी मत होने देना। फिर लड़की कहती है, आप मुझे यहाँ से जाने कहती हैं तो मैं घर कैसे जाऊँ, मेरे घर में मेरे पापा की लाश पड़ी हुई है और मेरे पापा मरने से पहले मैंने एक वचन दिया था कि आपकी बेटी आईएएस बनेगी। फिर ये सुनकर कलेक्टर साहब इनको जाने देता है।